बड़ा हिलता हुआ ख़तरनाक सा पुल है। और इस मंथोखा लेक के लिए जा रहे हैं हम। तो गाड़ी में बैठे हैं, सुबह नाश्ता किया, कुछ गर्मी थोड़ी महसूस हो रही है, लेकिन एक बड़ी खूबसूरत लेक है। मंथोखा लेक, वहाँ जा रहे हैं, वहाँ की व्यू आपको इंशाल्लाह चेक करवाएंगे। मंठुआ झील की तरफ जाते हुए रास्ते में आपको ये रोड, ये व्यू दिखा रहे हैं। ये हमारी गाड़ी थोड़ी देर के लिए रुकी है, हमारे दोस्त भी रुके हैं और इंशाल्लाह 1 घंटे में मंठुआ झील पहुंचेंगे और रास्ते की जो सूरत हाल है वो भी आपको दिखाते जाएंगे साथ साथ। हम तो गाड़ी पर जा रहे हैं, लेकिन बाइक पर जाने के लिए मुनासिब है या नहीं, ये आपको आगे चलकर रोड के बारे में हम इंफॉर्मेशन ज़रूर देंगे। गाड़ी में तो ठीक है, लेकिन बाइक के लिए आगे चलकर पता चलेगा कि रोड की क्या कंडीशन है। चलिए मंठुआ झील चलते हैं।
लेक मंठूका वाटरफॉल। आप कितने बंदे? 5 मिनट था। मंठूका वाटरफॉल। क्या सयाहों की तादाद बहुत ज़्यादा है। आप मुख्तलिफ इलाकों से मुल्की व गैर मुल्की टूरिस्ट यहाँ पर आए हुए हैं। धूप काफ़ी तेज़ है लेकिन काबिल बर्दाश्त है। संगलाख पहाड़ों में आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत आबशार है। मंठूका आबशार।